हाँ। अच्छा पति ब्रह्मा पति विष्णु पति नर्मदा नर्मदा। मुझे एक क्वेश्चन और है कि आजकल जो समाज में प्रथा फैली हुई है, किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसमें कहते हैं कि साल भर आप तीज त्योहार मत करिए, व्रत मत करिए, तो क्या ये सही है? नहीं करना चाहिए, व्रत भी करना चाहिए, तीर्थ भी करना चाहिए। हाँ। साल भर झूठ बोलना छोड़े क्या, कपट करना छोड़े क्या, छल करना छोड़े क्या, पूजा करना क्यों छोड़ना है? ये गलत बातें हैं महाराज जी, अगर हम करते हैं तो उसका गलत मतलब निकाला जाता है। ये सब मैया मूर्खता है। अब समाज की इस अज्ञानता को क्या करें?